मिस्टर पीके प्लीज पिक अप द कॉल। पीके जी आपका फोन बज रहा है, कृपया करके अपना जरा सा समय निकालकर फोन उठा लीजिए। बहुत ही अर्जेंट कॉल है मिस्टर पीके, शायद आपके लव का फोन आ रहा है। कृपया करके बिना समय गवाए मिस्टर पीके जी फोन उठाने का कष्ट कीजिए। बहुत ही देर से आपका फोन बज रहा है पीके जी, कृपया करके 1 मिनट का समय निकालिए और फोन उठाकर बात कर लीजिए पीके जी।